किनारे बैठो। यार ये चंकी चिंकी लग रहा है, इसकी आंखें चिपक रही है। बंदा रेडी? बस बंदा है बे, बिंदास जीने वाला। थोड़ी थोड़ी टेंशन ले लेता है, कभी पड़ता था, अब नहीं लेता, अब सही हो गया है थोड़ा सा। कोई टेंशन नहीं लाइफ की, एक गोल सेट कर रखा है। ऐसे अंधे जागी बात है। ऐसे दोस्ती जैसे बोलते हैं टॉप लेवल तक जाकर निभाएगा, उसमें कोई शक नहीं। ऐसे सभी जानते हैं फर्स्ट ईयर में सब नेता वाला रूप, नेता हुआ, गुस्सा हुआ, और अपनी स्टोरी सुनाना। सबसे पहले तो सीनियर्स की बातें बताना कि हाँ सीनियर ऐसा बोलते, ये करते थे, ये रैगिंग होगी, ग्रुप रैगिंग, जिगा के फैलाना, ये फैलाना, ये होता है, सेशन लिखने पड़ते हैं। कूल बनना मतलब अपने काम से काम रखना। नेता नगरी का सबसे बड़ा बादशाह। सबसे अच्छी बात की सबसे अच्छा दोस्त, मतलब यदि दोस्ती की कोई मिसाल दी जाए तो उसमें त्यागी का नाम सबसे पहले आएगा। आंधी तेरे लिए क्या बोलूं क्या नहीं, कॉलेज के फर्स्ट डे हम मिले और अच्छे दोस्त बन गए, साथ घूमे फिरे, लड़े झगड़े और खूब मस्तियाँ की। याद है फर्स्ट ईयर में तेरे कुछ फेवरेट सॉन्ग्स हुआ करते थे? ऐसे बताऊँ? पल भर के लिए कोई हमें प्यार कर ले, झूठा ही सही, और रात कली एक ख्वाब में आई और गले का हार हुई। तुझे पता है अब ये तेरे गाने सच्चाई बुलंद जा रहे हैं। ऐसे अब कोई है जो पल भर के लिए नहीं, हर पल के लिए तुझे सच्चा प्यार करने को तैयार है, जो ख्वाबों में और हकीकत दोनों में तेरे गले का हार बनने को तैयार है। तुम दोनों अब शादी के अटूट बंधन में बनने जा रहे हो। मेरी यही कामना है कि तुम सदा हंसते खेलते और मुस्कुराते हुए जिंदगी को जीते रहो। विश यू ए वेरी हैप्पी मैरिड लाइफ। भाई त्यागी जी को और होने वाली भाभी को बहुत बहुत बधाइयाँ, मैनी मैनी कंग्रेचुलेशंस। दूसरी शादी है और मैं यहाँ बैठा हूँ, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है, बिलीव मी, बट आई एम हैप्पी फॉर यू यार, आई एम हैप्पी फॉर यू। एंजॉय करो, मज़े करो, और एज आई सेड अगली बार आऊँगा तो घर पे ज़रूर बुलाना, समझ में आया प्रॉपर। चल कंग्रेचुलेशन, बाय। हाय आंधे, कैसा है भाई, तेरी शादी हो रही है और बहुत खुशी है यार। और क्या, हाँ मित्तल और पटले का आया नहीं अभी तक कुछ, वो लोग शर्मा रहे हैं, उनसे होगा नहीं ऐसा कुछ बोल रहे हैं। और बाकी तेरे को और होने वाली भाभी को बहुत बहुत बधाई है शादी की। विश यू बोथ अ वेरी हैप्पी मैरिड लाइफ। और बाकी धौलपुर में आके बताता हूँ।